नमस्ते एवरीवन, दिस इज़ शिल्पा फ्रॉम नमा हॉस्पिटल मेरठ। आज मैं बात करने वाली हूँ खांसी के बारे में, अबाउट कॉफ। काफ़ी आपको खांसी हो रही है बिकॉज ऑफ द चेंजिंग वेदर, वायरल और वॉट एवर रीजन्स, देयर कुड बी मैनी मैनी रीजन्स। आपको इन्फेक्शन लगा हो, आपको फेरेंजाइटिस हो रही हो, आपको ड्राई कॉफ है, आपको वेट कॉफ है, आपके लंग्स वीक हैं, आपको इन्फेक्शन जल्दी लगता है, बुखार हो जाता है। सो देयर मैनी रीजन्स टू इट। खांसी को काबू करने के लिए अगर यू हैव अ स्पेल ऑफ कॉफिंग, खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको बहुत हेल्प करेंगे। दोज पॉइंट्स आर, फर्स्ट इज़ ऐसे जाइए बीच में एंड ये डिप जो है, ये दो हड्डियों के बीच में ये डिप, अब इसको गोल गोल घुमाइएगा, जस्ट प्रेस एंड गो राउंड एंड राउंड। गुड पेन, थोड़ा थोड़ा आराम आराम से कीजिएगा, बहुत ज़ोर से नहीं कीजिएगा, गोल गोल घुमाइएगा। नाउ 1 फिंगर डिस्टेंस गो डाउन हियर, समवेयर हियर, यहाँ प्रेस कीजिएगा। इट गुड पेन, डोंट वरी, राउंड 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 राउंड। क्योंकि मुझे खांसी है एंड बिकॉज ऑफ दिस चेंजिंग वेदर, आई थिंक इट इज़ इन द एयर, तो आपको दैट्स व्हाई आई एम वेयरिंग दिस air purifier also. You can also wear that. राउंड एंड राउंड कीजिए। नाउ 1 फिंगर आउट, यहाँ प्रेस कीजिए, राउंड एंड राउंड। डू इट विद मी, तो आपको समझ में आएगा कि कैसे करना है। ठीक है, 1 फिंगर, जैसे ये स्पॉट था, इससे 1 फिंगर बाहर, 1 फिंगर यहाँ। सो दिस कुड बी पेनफुल, लिटिल पेनफुल, बट डोंट वरी, यू विल फाइंड रिलीफ। उस टाइम खांसी का जो एक दौर शुरू होता है, वो उसमें आराम आएगा। अब फर्दर गो फर्दर, एक और फिंगर यहाँ पर, लंग का पॉइंट है एंड इट इज़ पेनफुल। बिलीव मी, अगर आपको खांसी है, इन्फेक्शन है, दिस इज़ अ पेनफुल पॉइंट। आप छुएंगे, हल्का सा दबाएंगे, यू विल फील पेन। आप करके देखिएगा, बट उसको सर्कल थोड़ा सा 30 सेकेंड्स 20 सेकेंड्स तक घुमाइए। ठीक है, सांस नॉर्मल लेते रहना, घुमाइए, पर आपकी खांसी में आपको आराम मिलेगा। ठीक है, मैं इतना लंबा वीडियो इसलिए बना रही हूँ, आप मेरे साथ कर सके। ठीक है, सो ऐसे घुमाते रहिएगा। दिस इज़ अ पेनफुल पॉइंट जिसको खांसी है, एंड दिस इज़ क्योंकि लंग का पॉइंट है। जिनकी लंग्स वीक हैं, जिनकी लंग्स में एनर्जी कम है, जो लोग बीमार होकर उठ रहे हैं, उनको थोड़ा यहाँ लंग्स में प्रॉब्लम आएगी, थोड़ा वीकनेस होगी, बट वी कैन हेल्प क्योर आवरसेल्व्स। हमें भगवान जी ने खुद ही इतना सशक्त बनाया है। ठंडा मत लीजिएगा। वैसे दूध और चलाई साथ में लेने से ये चेंजिंग वेदर के इफ़ेक्ट्स कम होते हैं। ओके, अब मैंने ये 20 सेकेंड्स कर लिया, पीछे जाएंगे। दिस इज़ द लास्ट पॉइंट, आई विल टेल यू। ये जो बीच में आपको बोन दिख रहा है, इससे फिंगर नीचे आके साइड, ये दिस इज़ ऑल्सो पेनफुल। इसको भी ऐसे ऐसे, इट इज़ पेनफुल, ये दुखता है यहाँ पर, आपका खांसी है, एंड उसको घुमाइए ऐसे क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज घुमाइएगा। ओके, सो उसके बाद, घुमाने के बाद जस्ट रिलैक्स, ब्रीद इन एंड ब्रीद आउट, एंड यू विल सी द डिफरेंस। आपकी खांसी का जो एकदम धसका चढ़ता है वो रुकेगा। सो यू कैन डू इट कपल नंबर ऑफ़ टाइम्स। ऐसा नहीं है कि दिन में एक बार किया और हो गया, नहीं, ऐसा नहीं है। मे बी आपको जब खांसी बहुत ज़ोर से आ रही है, आप खांस रहे हैं और वो रुक नहीं रही, तब तो ये बहुत अच्छे पॉइंट्स हैं, आपको बहुत हेल्प करेंगे। ओके, टेक केयर, थैंक यू।